प्रिय मित्रों नमस्कार। ऋषभ आयुर्वेदिक रिसर्च सेंटर में आपका स्वागत है। आज हम आपको ऐसी औषधि के विषय में बताने जा रहे हैं जो हमने ऋषभ आयुर्वेदिक फार्मेसी के अंतर्गत निर्मित की है। अब हम इसके विषय में सविस्तार बताते हैं। यह आयुर्वेदिक दवा सिरप खासोना के नाम से मार्केट में उपलब्ध है। खासोना एक अनोखा उत्पाद है जिसमें अनेक देसी औषधियों का उपयोग किया गया है। इसके पीने से गले में खराश, खांसी, बलगम, सूखी खांसी एवं दमा तथा सांस फूलने को रोकने में अत्यंत लाभकारी है। इस फार्मूले को हम वर्षों से मरीजों को सेवन करा रहे हैं। इस सिरप में कंटकारी नामक औषधि है जो श्वास को संतुलित करती है, खांसी को समाप्त करती है। साथ ही इसमें हमने वासा, तुलसी, मुलेठी, पिपली, वचा, अपमार्ग, सोमलता, खुरसानी, अजवायन, काली मिर्च, भारंगी, काकड़सरंगी जैसी विलक्षण आयुर्वेदिक औषधियों द्वारा इस खासोना नामक खांसी के अद्भुत पेय को खांसी के मरीजों के लिए समर्पित किया है, जो दमा, सांस फूलना एवं खांसी के लिए वरदान साबित हुआ है। इस वचा जमे हुए बलगम को बाहर निकालकर फेफड़ों को आराम पहुंचाता है तथा काली मिर्च भी कफ को बाहर निकालने में सहायक है। मुलेठी, अपमार्ग, काकड़सरंगी खांसी को समाप्त कर देती है। सोमलता सांस फूलने को रोकती है। पिपली, तुलसी दोनों कफ निसारक, एलर्जी नाशक, शोथर औषधियों का सहयोग है। अतः इस रामबाण औषधि को मार्केट में मेडिकल से प्राप्त कर सकते हैं। अतः इस रामबाण औषधि का प्रयोग निरंतर किया जा रहा है। हमारी हेल्पलाइन नंबर 9808003970 पर फोन कर जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। मित्रों, आपको हमारा वीडियो यदि अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, ताकि हम आपको चैनल के माध्यम से अन्य औषधियों के बारे में अधिक से अधिक जानकारी उपलब्ध करा सकें। धन्यवाद।